ये है हमारे एस्ट्रो लूप का सेटअप। गर्मी खत्म हो चुकी थी और हमें मुर्गियों के एयर कूलर को साफ करना था ताकि अगली दफा काम आ सके। पहले लोहे के कूलर को मैदान में उतारा और एक पतरी की मदद से इसकी गंदगी साफ की। फिर एक गीले कपड़े की मदद से इसको अंदर और बाहर से अच्छी तरह से साफ किया। अब बारी थी इसकी साइडों की सफाई की। इसकी पराली बिल्कुल बेकार हो चुकी थी। छुरी की मदद से तीनों साइडों की पराली को उतार दिया। अगली दफा इसे चलाने के लिए इसकी साइडें नए सिरे से बनवानी पड़ेंगी। पराली उतारने के बाद इसको अच्छे तरीके से साफ किया और इसे कूलर में फिट कर दिया। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फुल व्लॉग्स देखने के लिए YouTube पर सर्च करें HS Pets Vlogs।